आप में से बहुत से YouTube क्रिएटर्स डिकोडिंग वाईटी और स्टेप ग्रो की वीडियोस को वॉच करते हैं, लेकिन आपको ये नहीं पता कि उनकी वीडियोस में जो साउंड इफेक्ट यूज़ हुए होते हैं वो कहाँ से डाउनलोड करते हैं और किस तरह आप भी अपनी वीडियोस में वो साउंड इफेक्ट यूज़ कर सकते हैं, और वो भी YouTube की लाइब्रेरी से कॉपीराइट फ्री जो म्यूज़िक होते हैं आप वहाँ से इन्हें डाउनलोड कर सकते हैं। तो बहुत से YouTube क्रिएटर्स इस वजह से कन्फ्यूज़ हो जाते थे कि अगर हम इन साउंड्स को YouTube से डाउनलोड करते हैं तो हमारी वीडियोज़ पर कॉपीराइट क्लेम आ सकता है। तो दोस्तों आपको पता ही होगा कि YouTube लाइब्रेरी से जो भी हम साउंड डाउनलोड करते हैं अपनी वीडियो में इस्तेमाल करते हैं वो बिल्कुल कॉपीराइट फ्री होता है। तो मैं आपको बताता हूँ आप इन साउंड इफेक्ट को अपनी YouTube लाइब्रेरी से कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। नंबर फर्स्ट पे जो साउंड है उसका नाम है पॉप। ये वाला साउंड मैं आपको बताता हूँ कि आपने इसे कैसे डाउनलोड करना है YouTube लाइब्रेरी से। आपने यहाँ से YouTube लाइब्रेरी में चला जाना है और यहाँ पे आपने साउंड इफेक्ट पे क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपने सर्च कर लेना है पॉप। तो यहाँ से ये वाला साउंड आ जाएगा, यहाँ से आप प्ले करके भी देख सकते हैं। देन आपने यहाँ से इसे डाउनलोड कर लेना है। नंबर 2 पे जो साउंड है उसका नाम है कीबोर्ड टाइपिंग फास्ट। आपने यहाँ से सर्च कर लेना है, इसी तरह आप यहाँ से प्ले करके भी देख सकते हैं। तो यहाँ से आपने इसे भी डाउनलोड कर लेना है। इसके बाद नंबर 3 पे जो साउंड है उसका नाम है रेक स्विंग वॉश हॉल। तो ये आप सुन भी सकते हैं, इस तरह से ये साउंड होता है। तो यहाँ से आपने इसे भी डाउनलोड कर लेना है। तो ये है बेसिक से साउंड जो डिकोडिंग वाईटी और स्टेप ग्रो अपनी वीडियोज़ में यूज़ कर सकते हैं।